तो संगवारी मतलब जय जोहार संगवारी हो। आज बड़े बिहनिया ले पानी चालू हो गए, बिकट झमाझम बारिश होई से संगवारी हो। और का है केरल में मानसून आगे कहा रही से, लेकिन हमरो कोती मानसून आगे बिकट पानी गिरी से संगवारी हो। संगे संग बिकट बिजली चमकत रही से। ये स्थिति में बिजली गिरे के संभावना ज़्यादा रही थे। बिजली गिरे का मतलब तो पारा वाले बिजली नहीं, पादर वाला बिजली गिरते। तो देख ताक के रही संगवारी हो। और मैं पहुंच गया ढाबा। ढाबा में चाय पिए हूँ, 2 कप चाय ला ख़त्म कर दे। संगे संग अगर भजिया बन जा रही थी तो मज़ा ही आ जा रही थी। बरसात के जैसे माहौल बन जाती संगवारी हो। तो संगवारी हो पानी बारिश के मौसम में देखता कि आऊ जाऊ काबर की बिजली गिरे की ज़्यादा संभावना रही थे। और लगभग एक सर्वर पानी गिरे संगवारी हो। सर्वर मतलब नेटवर्क वाले सर्वर नहीं, हमारे गाँव देहात में अब बड़ाकन पानी गिरते तेन ला एक सर्वर पानी गिरी ऐसी की संगवारी हो। बिकट पानी गिरी से झमाझम बारिश हुई से मज़ा आ गया संगवारी हो।